Hello students, so we are continuing India's 110 consolidated financial statements. So in this lecture we will discuss some examples of first element of control, which is power of investor over investment. So let us start example number 21. This example is related to potential voting rights, whether they are substantive or not. So let us see, data given is an investor is holding 30% of voting power in ABC Limited and has been granted an option to purchase 30% more voting power from other investors. Whether the right held by investor to exercise purchase option is substantive in the following scenario. So one investor already has a 30% equity of a company, and this investor also has option to purchase 30% more equity from other investors. So we have to see whether this option is substantive or not. So this option is called a potential voting share, which provides a potential voting rights. Scenario A, exercise price of the option is too high compared to current market price of ABC Limited because ABC Limited is incurring losses since last 2 years and it is expected to continue to incur losses in future period as well. Second scenario, option price is in line with current market price of ABC Limited and ABC Limited is making profits. However, the option can be exercised in next 1 month only and the investor is not in a position to arrange for the required amount in 1 month's time to exercise the option. Scenario C is ABC Limited is making profits, however, the current market price of ABC is not known. Since the ABC Limited is a relatively new company, business of the company is unique and there are no other companies in the market doing similar business. Hence, the investor is not sure whether to exercise a purchase option or not. इसमें तीन सिनेरियोस आपको मेंशन किए हैं, तो आपने तीनों में मेंशन करना है वेदर द राइट इज सब्सटेंटिव और नॉट. तो लेट अस सी, तो आपको देखो मेंशन किया है एबीसी लिमिटेड है इसी ये कंपनी. सो इन केस कंपनी वन इन्वेस्टर सो हैज 30% की इक्विटी और 30% राइट, रिमेनिंग 70% शेयर्स आर हेल्ड बाय अदर इन्वेस्टर्स. सो अदर इन्वेस्टर्स हैव 70% राइट्स, बट दिस वन इन्वेस्टर आल्सो हैज ऑप्शन, एक हैज ऑप्शन टू बाय 30% मोर शेयर्स फ्रॉम अदर इन्वेस्टर्स. दिस इज अवर पोटेंशियल शेयर विच इज अवर ऑप्शन. लेट अस सी वेदर इट इज सब्सटेंटिव और नॉट इन सिनेरियो वन. Scenario A. In scenario A, it is given that exercise price is very high as compared to current market price because company is incurring losses for the past 2 years. In this case, it is given that exercise price है जिस price पर आपको right मिल रहा है share को buy करने का, but this is very high as compared to current market price of share, which is called MPS. Because this company is incurring losses. So it means there is a possibility that this investor will not subscribe this option. So because the exercise price is very high, so it means we can say that investor will not accept the option. So it means ये जो investor है ये अपने option को subscribe नहीं करेगा, accept नहीं करेगा. Therefore we can say that this potential voting right is not substantive in this case. So therefore potential voting right is not substantive. क्योंकि market price low इसलिए है company is making losses. Second देखो scenario B आपको दिया है, option जो price है this is in line with the current market price, इसलिए approximately equal to market price. But however, the option can be exercised in 1 month only. पर इसका जो time period है 1 month है, but investor is not in a position to arrange the required funds. It means scenario B में, it means जो exercise price है, let us say जिसे कि E is approximately equal to market price, और जो time period है आपका जिसे कि 1 month, but during this 1 month, this investor is not in a position to arrange funds, but investor so has not sufficient funds, but investor के पास sufficient funds नहीं है to purchase
जी 30% शेयर्स थ्रू ऑप्शन, देयर फॉर हेयर ऑल्सो वी कैन से दैट दिस ऑप्शन इज नॉट सब्सटेंटिव. ऑप्शन मीन्स पोटेंशियल वोटिंग राइट इज नॉट सब्सटेंटिव. जब आपके पास फंड्स ही नहीं है देन हाउ यू कैन परचेज डील मोर शेयर्स, सो देयर फॉर दिस राइट इज नॉट सब्सटेंटिव इन दिस केस ऑल्सो. देन वी हैव सिनेरियो नंबर सी, उसमें मेंशन किया है एबीसी कंपनी प्रॉफिट अर्न कर रही है बट करंट मार्केट प्राइस जो है वो आपके पास अवेलेबल नहीं है. इन सिनेरियो सी तो एक्सरसाइज प्राइस जिस इज गिवन टू अस बट मार्केट प्राइस ऑफ शेयर दिस इज नॉट अवेलेबल. तो उतनी जब भी हम ऑप्शन को एक्सेप्ट करते हैं या एक्सरसाइज करते हैं वी कंपेयर एक्सरसाइज प्राइस विद मार्केट प्राइस. मार्केट प्राइस आपका अवेलेबल नहीं है इन दैट केस ऑल्सो वी कैन से दैट इट मीन्स इट इज नॉट पॉसिबल टू एक्सेप्ट ऑप्शन. तो उस केस में भी इन्वेस्टर जो है अपना ऑप्शन एक्सेप्ट नहीं कर सकता है. देयर फॉर वी कैन से दैट हेयर ऑल्सो ऑप्शन इज नॉट सब्सटेंटिव. दिस पोटेंशियल बुकिंग राइट इज नॉट सब्सटेंटिव. दिस क्वेश्चन वाज बेस्ड ऑन पोटेंशियल वोटिंग राइट्स. तो नेक्स्ट लेके से एग्जाम्पल 22nd. दिस एग्जाम्पल इज ऑल्सो बेस्ड ऑन पोटेंशियल वोटिंग राइट्स. लेट अस सी दैट आर गिवन इज इन्वेस्टी हैज एनुअल शेयर होल्डर मीटिंग्स एट विच डिसीजन टू गेट द रेलिवेंट एक्टिविटीज आर मेड. The next scheduled meeting is in 6 months. However, shareholders that individually or collectively hold at least 5% of voting rights can call a special meeting to change the existing policy over the relevant activities. कुछ भी decisions होते हैं वो हम shareholder की meetings में arrange करके हैं और जो next meeting होगी आपकी 6 months में होगी but 5% shareholders जो हैं they can call a special meeting. सो बट द रिक्वायरमेंट टू गिव नोटिस टू अदर शेयर होल्डर मीन्स दैट सच ए मीटिंग कैन नॉट बी हेल्ड फॉर एटलीस्ट 30 days. पर उसके लिए उनको कम से कम 30 दिन का नोटिस देना पड़ता है टू होल्ड दिस स्पेशल मीटिंग. सो पॉलिसी ओवर क्या रेलिवेंट एक्टिविटीज कैन बी चेंज ओनली स्पेशल और शेड्यूल्ड शेयर होल्डर्स मीटिंग्स. जो भी रेलिवेंट एक्टिविटीज की पॉलिसी है वो आप चेंज कर सकते हैं स्पेशल मीटिंग में या जो नॉर्मल शेयर होल्डर मीटिंग होगी आपकी. This includes the approval of material sales of assets as well as making or disposing of significant investment. Determine if investor has controlling power over the investee in the following cases. कुछ में देखो आपको पहले गया का मेंशन किया है इन्वेस्टी कंपनी है तो इसकी जो नॉर्मल मीटिंग है शेयर होल्डर्स मीटिंग इट विल बी हेल्ड इन 6 months टाइम बट एटलीस्ट देखिए 30 days नोटिस देखिए 30 days नोटिस. तो 5% के शेयर होल्डर्स कलेक्टिवली दे कैन कॉल स्पेशल मीटिंग. इट मीन्स नाउ देयर इज वन इन्वेस्टर सो हु हैज सम वोटिंग राइट्स वी हैव टू सी वेदर दिस इन्वेस्टर हैज पावर और नॉट. तो नंबर वन केस इज इन्वेस्टर होल्ड्स मेजोरिटी ऑफ वोटिंग राइट्स इन द इन्वेस्टी. तो पहली सिचुएशन ये है आपको कि जो इन्वेस्टर हैज मेजोरिटी वोटिंग राइट्स. नेचुरली है कि जो मेजोरिटी वोटिंग राइट्स है डीज मस्ट बी ग्रेटर देन 50%. तो इस केस में को इवन को अगर शेयर होल्डर्स हैं 5% यदि वो स्पेशल मीटिंग कॉल भी करते हैं तो उस केस में भी इस इन्वेस्टर के पास जिसके पास मेजोरिटी पावर है तो ही विल हैव सब्सटेंशियल पावर और सब्सटेंटिव राइट. तो इन दिस केस वी कैन से दैट इन दिस इन्वेस्टर कैन डायरेक्ट द रेलिवेंट एक्टिविटीज क्योंकि दिस इन्वेस्टर है जो मेजोरिटी वोटिंग राइट्स देयर फॉर दिस इन्वेस्टर है जो पावर टू कंट्रोल इन्वेस्टी और वी कैन से पावर ओवर इन्वेस्टी. तो सेकेंड सिचुएशन आपको दी है इन्वेस्टर के पार्टी को फॉर्मल कॉन्ट्रैक्ट को एक्वायर का मेजोरिटी ऑफ शेयर्स इन द इन्वेस्टी का फॉर्मल कॉन्ट्रैक्ट सेटलमेंट डेट इज इन 25 days. सेकेंड पॉलिसी देती है इन्वेस्टर के पास है इन्वेस्टर है जो फॉर्मल कॉन्ट्रैक्ट टू एक्वायर मेजोरिटी वोटिंग राइट्स जिसके थ्रू वो एक्वायर कर सकते हैं मेजोरिटी वोटिंग राइट्स. और ये जो फॉर्मल कॉन्ट्रैक्ट है दिस कैन बी एक्सेप्टेड विद इन 25 days. तो ये वो एक्सेप्ट कर सकते हैं विद इन 25 days. इट मीन्स यदि अगर शेयर होल्डर्स जो हैं यदि वो स्पेशल मीटिंग भी बुलाते हैं विद इन 30 days में उससे पहले ही ये अपने फॉर्मल कॉन्ट्रैक्ट को एक्सरसाइज कर सकते हैं जिसे बिफोर 30 days. इट मीन्स दिस इन्वेस्टर हैज पावर
this form of contract is substantive. So we can say that in this case investor has a substantive potential voting right. So investor has a power. और इसी में एक और ऑप्शन भी है, इन्वेस्टर होल्स ए सब्सटेंटिव ऑप्शन टू एक्वायर मेजोरिटी ऑफ शेयर इन इन्वेस्टर दैट इज आल्सो एक्सरसाइजेबल इन 25 डेज एंड गेट डीपली इन द मनी। तो क्या है आपके पास फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट है या आपके पास ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट है, ये भी आपका एक्सरसाइजेबल है विद इन 25 डेज में, विच इज बिफोर डेट ऑफ अ मीटिंग ऑफ अ स्पेशल मीटिंग ऑफ 30 डेज, दिस इज आल्सो सब्सटेंटिव। नंबर सी केस उन्होंने पूछा है, इन्वेस्टर के पार्टी टू ए फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट टू एक्वायर द मेजॉरिटी ऑफ शेयर इन द इन्वेस्ट्री विद नो अदर रिलेटेड राइट्स ओवर द इन्वेस्ट्री बट फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट सेटलमेंट डेट इज इन 3 मंथ्स। अब फर्स्ट सिचुएशन है, इन्वेस्टर के पास एक फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट है, इन्वेस्टर है जो फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट बट गैप कैन बी एक्सरसाइज विद इन 3 मंथ्स एंड बाई एक्सेप्टेंस ऑफ दिस फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट विद इन 3 मंथ्स दिस इन्वेस्टर विल गेट अ मेजॉरिटी वोटिंग राइट्स। मीन्स इस केस में प्रेजेंटली इन्वेस्टर के पास मेजोरिटी वोटिंग राइट्स नहीं है पर विद इन 3 मंथ्स का टाइम है, बट उससे पहले अब ये जो 5% शेयर होल्डर्स हैं दे कैन कॉल ए स्पेशल मीटिंग एंड दे कैन टेक रेलिवेंट डिसीजंस इन दैट मीटिंग। इट मीन्स दिस 3 मंथ्स का जो पीरियड है दिस इज आफ्टर 30 डेज। इट मीन्स इस केस में आपका जो कॉन्ट्रैक्ट है वो एक्सेप्ट होगा आफ्टर 30 डेज, बट विद इन 30 डेज में आपकी स्पेशल मीटिंग अरेंज हो सकती है जिसमें अगर इन्वेस्टर एक डिसीजन ले सकते हैं रेलिवेंट एक्टिविटीज का, देयरफॉर दिस इज नॉट सब्सटेंटिव। तो इस केस में ये सब्सटेंटिव नहीं माना जाएगा। इट मीन्स 3 सिचुएशन देखी आपने, तो फर्स्ट केस में भी आपका जो था ये पावर है आपके पास, सब्सटेंटिव वोटिंग राइट है आपका, सेकेंड केस में आल्सो दिस इज सब्सटेंटिव, बट इन थर्ड केस दिस इज नॉट सब्सटेंटिव पोटेंशियल वोटिंग राइट। नेक्स्ट लेके सी एग्जाम्पल 23, तो दिस इज ऑल्सो पोटेंशियल वोटिंग राइट्स रिलेटेड टू ऑप्शन। तो दिस क्वेश्चन इज गिवन इन्वेस्टर ए एंड बी ओन 30% एंड 70% रिस्पेक्टिवली ऑफ इन्वेस्टिंग कंपनी, इन्वेस्टिंग मैन्युफैक्चर स्पेसिफिक प्रोडक्ट फॉर विच द पेटेंट इज ओन्ड बाय बी एंड इज करंटली मैनेज बाय बी। इसमें जो कोई इन्वेस्टिंग कंपनी है और इसमें दो इन्वेस्टर्स हैं, इन्वेस्टर ए एंड बी, ए हैज 30% राइट ऑफ इन्वेस्टिंग कंपनी एंड बी हैज 70% राइट ऑफ इन्वेस्टिंग कंपनी। और जो इन्वेस्टिंग कंपनी है वो एक प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर कर रही है जिसके लिए हम पेटेंट यूज कर रहे हैं एंड जिस पेटेंट इज करंटली ओन्ड बाय बी एंड इट इज मैनेज्ड बाय बी। सो बी हैज ए पेटेंट विच इज ओन्ड एंड मैनेज्ड बाय बी एंड जिस पेटेंट इज यूज बाय कंपनी हु मैन्युफैक्चर प्रोडक्ट्स। Then A has an out of money call option over the shares held by B. The patent used by investor will revert to A if call option is exercised. अब A के पास एक call option है, A has a call to buy the shares from B. जब यदि आप A अपनी call option exercise कर लेते हैं जिसके थ्रू उसको कुछ shares मिलेंगे B से, then this patent it will be transferred to A. ये जो पेटेंट है ये भी रिवर्ट बैक हो जाएगा ए को, बट द पेटेंट इज एंड द पेटेंट इज नॉट रिप्लेसेबल एंड नो सिमिलर पेटेंट्स आर अवेलेबल इन द मार्केट। पर इस टाइप का कोई पेटेंट मार्केट में अवेलेबल नहीं है। नाइदर पार्टी एक्सप्रेस का कॉल ऑप्शन को भी एक्सरसाइज परफॉर्म जो कॉल ऑप्शन अलाउ ए टू टेक कंट्रोल ऑफ इन्वेस्टिंग एक्सेप्शनल सिचुएशन है द ऑप्शन प्रोवाइड ए विद पावर ओवर इन्वेस्टिंग। को आपने देखना है क्या ये ऑप्शन जो है पोटेंशियल वोटिंग शेयर जो है उससे ए को पावर मिल रही है, पर इसमें जो को मेंशन किया है एक गिवन गैट ऑप्शन जब कभी सब्सटेंसिव होते हैं जब वो एक्सरसाइजेबल होना चाहिए करंटली, उसका एक्सरसाइज प्राइस जो है इट शुड बी अप्रोक्सीमेटली इक्वल टू मार्केट प्राइस। सो अगर एक बेनिफिशियल को एक्सेप्ट किया गया ऑप्शन है, और सेकेंड है आपके पास फंड्स भी होने चाहिए, पर इस केस में जो को मेंशन किया है कि जो आप ऑप्शन है ऑप्शन इज आउट ऑफ मनी। आउट ऑफ मनी का मतलब होता है कि जिस प्राइस पर आपको राइट मिल रहा है बाई करने का बिजी कार्ड एक्सरसाइज प्राइस जिस ग्रेटर देन मार्केट प्राइस है, इतने कोई इंसेंटिव नहीं है इन्वेस्टर के लिए कि वो इस ऑप्शन को एक्सेप्ट करेगा। और सेकंड आपको ये भी मेंशन किया है नाइजर पार्टी एक्सप्रेस का कॉल ऑप्शन को भी एक्सरसाइज, और कोई पार्टी जो है वो मतलब है कि एक्सपेक्ट भी नहीं करती है इस ऑप्शन को एक्सरसाइज करने के लिए, तो देयर फॉर वी कैन से गए कि दिस ऑप्शन जो है दिस इज नॉट सब्सटेंटिव। और ये भी आपको मेंशन किया है कि ऑप्शन इज एक्सरसाइजेबल ओनली इन एक्सेप्शनल सर्कमस्टांसेस,
इट मीन्स वैसे भी आउट ऑफ मनी है, तो इन्वेस्टर इसको एक्सेप्ट नहीं करेगा. सो देयर फॉर वी कैन से दिस ऑप्शन इज नॉट सब्सटेंसिव. सो देयर फॉर वी कैन से दैट सो ए हैज नो पावर. तो ए के पास कोई पावर नहीं है ओवर इन्वेस्टिंग. तो नेक्स्ट वी हैव एग्जाम्पल 24th. इन एग्जाम्पल 24th इज गिवन द ओनली एसेट्स ऑफ एन इन्वेस्टी आर रिसीवेबल्स व्हेन द पर्पज एंड डिजाइन ऑफ एन इन्वेस्टी आर कंसीडर्ड इट इज डिटरमिंग दैट दे गेट द ओनली रेलिवेंट एक्टिविटी मैनेजिंग द रिसीवेबल्स अपॉन डिफॉल्ट हु इज द कंट्रोलिंग पार्टी. उसमें जो एक इन्वेस्टी कंपनी है उसके पास सिर्फ रिसीवेबल्स हैं और जो इसमें इन्वेस्टी को हमने डिजाइन किया है उसका बेसिक पर्पज है कि आपने जो रिसीवेबल्स में डिफॉल्ट होगा उसको आपने मैनेज करना है, यही आपकी रेलिवेंट एक्टिविटी है. तो आपने लिखना है हुई कंट्रोलिंग पार्टी. तो आप देखिए इस केस में वट इज रेलिवेंट एक्टिविटी. रेलिवेंट एक्टिविटी इज सो मैनेजिंग रिसीवेबल्स, कि आपने मैनेज करना है रिसीवेबल्स को. सो ऑन डिफॉल्ट जब इसमें डिफॉल्ट होगा देन हुई कंट्रोलिंग पार्टी द इन्वेस्टर हु हैज एबिलिटी टू मैनेज दीज रिसीवेबल्स ऑन डिफॉल्ट दैट विल बी द रियल अवर कंट्रोलिंग पार्टी. सो वी कैन से दैट इन्वेस्टर हु हैज एबिलिटी टू मैनेज रिसीवेबल्स ऑन डिफॉल्ट सो विल हैव पावर, उसी को पावर मिलेगी ओवर इन्वेस्टिंग कंपनी. क्योंकि जो मेन रेलिवेंट एक्टिविटी है वो है आपकी मैनेजमेंट ऑफ रिसीवेबल्स व्हेन देयर इज अ डिफॉल्ट. तो नेचुरली जिस इन्वेस्टर के पास ये एबिलिटी है टू मैनेज द रिसीवेबल्स ऑन डिफॉल्ट सो दैट इन्वेस्टर विल हैव पावर ओवर द इन्वेस्टिंग. तो नेक्स्ट लेके सी एग्जाम्पल 25. तो दिस इज रिलेटेड पोटेंशियल वोटिंग राइट्स. इसमें जो को मैंशन किया है इन्वेस्टर्स सो ए एंड बी ओन 30% एंड 70% रिस्पेक्टिवली ऑफ एन इन्वेस्टिंग कंपनी दैट इज कंट्रोल्ड बाय वोटिंग राइट्स. सो ए हैज करंटली एक्सरसाइजेबल इन द मनी कॉल ऑप्शन ओवर द शेयर्स हेल्ड बाय बी लिमिटेड. ओवर द शेयर हेल्ड बाय बी हाउएवर ए इज इन फाइनेंशियल डिस्ट्रेस एंड डज नॉट हैव द फाइनेंशियल एबिलिटी टू एक्सरसाइज द ऑप्शन. इन्वेस्टिंग इज प्रॉफिटेबल द ऑप्शन प्रोवाइड ए विद पावर ओवर इन्वेस्टिंग. देखो आपको मैंशन किया इसमें एक इन्वेस्टिंग कंपनी है सो ये क्या टू शेयर होल्डर्स ए एंड बी. ए हैज 30% की इक्विटी, बी हैज 70% की इक्विटी, बट ए आल्सो हैज ऑप्शन टू बाय शेयर्स फ्रॉम बी. तो उसके पास ऑप्शन है एंड सो दैट सो ही विल गेट अवर मेजोरिटी वोटिंग राइट्स. तो इस ऑप्शन के थ्रू इसको मिल जाएंगे मेजोरिटी वोटिंग राइट्स. इट मीन्स ए होल्डिंग विल बिकम मोर देन 50%. बट इट इज गिवन दैट दिस इज इन द मनी कॉल ऑप्शन. तो करंटली इन द मनी है, इन द मनी होता है क्योंकि एक्सरसाइज प्राइस है आपका वो लेस है मार्केट प्राइस से. बट इट इज गिवन दैट दिस इन्वेस्टर ए इज इन फाइनेंशियल डिस्ट्रेस बट इन्वेस्टर हैज नो फंड्स, पर उसके पास कोई फंड्स नहीं है टू बाय शेयर्स. हमने देखा ये पोटेंशियल वोटिंग राइट में पहले को वो आपका जो है एक्सरसाइजेबल इनकम मनी होना चाहिए, सेकंड इन्वेस्टर के पास फंड्स भी होने चाहिए सो दैट ही कैन एक्सरसाइज ही ऑप्शन. तो जब इन्वेस्टर के पास फंड्स ही नहीं है इट मीन्स इन्वेस्टर कैन नॉट बाय शेयर्स. तो देन वी कैन से दैट इन्वेस्टर ए कैन नॉट बाय शेयर्स थ्रू दिस ऑप्शन. सो देयरफॉर दिस ऑप्शन इज नॉट सब्सटेंटिव नहीं है एंड सो ए हैज नो पावर ओवर इन्वेस्टिंग. तो वी कैन से दैट दिस ऑप्शन ऑप्शन होता है पोटेंशियल वोटिंग राइट. पोटेंशियल वोटिंग राइट सो इट इज नॉट सब्सटेंटिव इन दिस केस. नेक्स्ट लेके से एग्जांपल 26. दिस इज रिलेटेड रिमूवल राइट्स. सो इट इज गिवन दैट अ वेंचर कैपिटल फंड इज मैनेज्ड बाय एन एसेट मैनेजर हु हैज राइट टू टेक इन्वेस्टमेंट एंड डाइवेस्टमेंट डिसीजंस रिलेटेड टू फंड कॉर्पस. The asset manager is also holding some stake in the fund. The other investor of the fund have right to remove the asset manager. तो आपको इनको मैंशन किया है कि वेंचर कैपिटल फंड है, वेंचर कैपिटल फंड उसमें एक इन्वेस्टर है, उसके पास कुछ इक्विटी है इस वेंचर कैपिटल फंड की एंड हु इज आल्सो एसेट मैनेजर. और इसकी जो ऑब्जेक्टिव इन्वेस्टर मैनेजर हैज राइट टू टेक इन्वेस्टमेंट एंड डाइवेस्टमेंट डिसीजन. तो ही मेक्स इन्वेस्टमेंट्स इन्वेस्टमेंट्स की परचेज और जो सेल डाइवेस्टमेंट होती है सेल परचेज एंड सेल
These decisions are taken by this asset manager who is also invested in this venture capital fund. But it is also given that the other investor of the fund have right to remove the asset manager. अब इस फंड में जो अगर इन्वेस्टर्स हैं दे कैन रिमूव, ये रिमूव कर सकते हैं एसेट मैनेजर को, रिमूव एसेट मैनेजर। उस केस में फिर जो एसेट मैनेजर जो है विल नॉट बी इन ए पोजिशन टू मैनेज गिग इन्वेस्टमेंट। तो देयर सेइंग इन द प्रेजेंट सिनेरियो बट देयर इज एब्सेंस ऑफ अदर मैनेजर्स हु आर विलिंग और एबल टू प्रोवाइड स्पेशलाइज सर्विसेज दैट द करंट एसेट मैनेजर इज प्रोवाइडिंग एंड परचेज अ स्टेक दैट द करंट एसेट मैनेजर इज होल्डिंग इन द फंड। इट मीन्स बट यदि अगर इन्वेस्टर्स इसको रिमूव कर रहे हैं देन नो अदर एसेट मैनेजर इज अवेलेबल। इन दैट केस नो अदर एसेट मैनेजर इज अवेलेबल एंड नो अदर एसेट मैनेजर कैन इन्वेस्ट द फंड्स विच दिस इन्वेस्ट एसेट मैनेजर हैज इन्वेस्टिंग। Now they are asking whether the removal rights are available with the other investors are substantive। तो क्या ये जो removal rights हैं ये इनके substantive है या नहीं, तो आपका decision है। तो since no other asset manager is available and no other asset manager is ready to invest in this venture capital funds, so therefore removal rights are not substantive। इट मीन्स यदि आप इस एसेट मैनेजर को रिमूव कर रहे हैं देन हु विल टेक बिग इन्वेस्टमेंट एंड डाइवेस्टमेंट डिसीजन। इट मीन्स इफ बिग डिसीजन आर नॉट टेकन ओवर देन रिटर्न ऑफ वेंचर कैपिटल फंड विल बी अफेक्टेड। तो वी कैन से कि जिस प्रेजेंट एसेट मैनेजर हैज अ करंट एबिलिटी टू डायरेक्ट दोज रेलिवेंट एक्टिविटीज विच अफेक्ट द रिटर्न ऑफ इन्वेस्टिंग कंपनी विच इज वेंचर कैपिटल फंड, हेंस रिमूवल राइट्स आर नॉट सब्सटेंटिव। This is also related to potential voting rights. It is given that investor currently holds only 30% voting rights in a company and has an option to purchase additional 40% voting rights to increase its voting rights to 70%. The option can be exercised within next 25 days and there is a meeting of shareholders scheduled to be held after 30 days to take decision about relevant activities of the company whether investor has a substantive right to control the investor. जो को आपको मेंशन किया है सिचुएशन देयर इज इन्वेस्टिंग कंपनी एंड इन दिस कंपनी सो देयर इज वन इन्वेस्टर इन दिस इन्वेस्टर हैज सो 30% राइट्स एंड प्लस दिस इन्वेस्टर आल्सो हैज ऑप्शन टू परचेज। तो उसके पास एक ऑप्शन है टू बाय 40% एडिशनल राइट्स। Additional right means additional shares. So that this investor will get to total 70% equity, which gives majority voting right. And it will be given that and this option can be exercised within next 25 days. So this option को आप exercise कर सकते हैं within 25 days. And it is also given that within next 30 days, so one meeting is to be arranged to take decisions about relevant activities of the company. So there is a next meeting to be held within 30 days to take relevant decisions. So we have to determine whether this investor has a substantial potential voting rights or not. So since this option can be exercised within 25 days, विदिन 25 डेज के बाद ही आपकी नेक्स्ट मीटिंग अरेंज होगी। इट मीन्स दिस इन्वेस्टर विल गेट एबिलिटी टू टेक दीज रेलिवेंट डिसीजन। और जैसे क्वेश्चन में मेंशन नहीं किया है इट मीन्स नॉर्मल अजम्पशन है कि जिस इन ऑप्शन इज इन द मनी, ऑप्शन आपका इन द मनी माना जाएगा। इट मीन्स इसका जो एक्सरसाइज प्राइस है लेस देन है मार्केट प्राइस। सो दैट इन्वेस्टर हैज इंसेंटिव टू बाय दिस शेयर एंड इन्वेस्टर हैज सफिशियंट फंड्स, और उसके पास सफिशियंट फंड्स भी हैं टू बाय दिस शेयर। सो देयरफॉर इन दिस केस सो इफ ऑप्शन इज इन द मनी एंड इन्वेस्टर हैज सफिशियंट फंड्स एंड विच कैन बी एक्सरसाइज विद इन 25 डेज बिफोर नेक्स्ट मीटिंग विच इज टू बी हेल्ड विद इन 30 डेज, सो इन्वेस्टर हैज एबिलिटी टू टेक रेलिवेंट डिसीजंस अबाउट रेलिवेंट एक्टिविटीज। देयरफॉर वी कैन से दैट दिस ऑप्शन इज सब्सटेंटिव। ऑप्शन मीन्स पोटेंशियल वोटिंग राइट्स आर सब्सटेंटिव। तो सब्सटेंटिव हो गया सो गैक इन्वेस्टर विल गेट पावर ओवर इन्वेस्टिंग। नेक्स्ट एग्जाम्पल 28, दिस इज रिलेटेड टू प्रोटेक्टिव राइट्स ऑफ ए फ्रेंचाइजर।
क्योंकि गिवन दैट एबीसी लिमिटेड इज ए मैन्युफैक्चरर ऑफ ब्रांडेड गारमेंट्स एंड इज द ओनर ऑफ ब्रांड एक्स, पी क्यू आर लिमिटेड हैज एंटर्ड इनटू फ्रेंचाइज एग्रीमेंट विद एबीसी लिमिटेड टू अलाउ पी क्यू आर लिमिटेड टू सेट अप रिटेल आउटलेट टू सेल द प्रोडक्ट्स ऑफ ब्रांड एक्स। उसमें देखो आपको मैंशन किया है वन कंपनी जो एबीसी लिमिटेड, उसका एक ब्रांडेड प्रोडक्ट है ब्रांड एक्स, एंड अनदर कंपनी जो पी क्यू आर लिमिटेड, उसने एक एग्रीमेंट साइन किया है विद ए बी सी जिसकी फ्रेंचाइज एग्रीमेंट एग्रीमेंट के टू यूज ब्रांड एक्स एंड बाय ओपनिंग रिटेल आउटलेट। इट मीन्स जो ब्रांड एक्स ही है इसकी फ्रेंचाइज ली है जिस पी क्यू आर कंपनी ने, एंड इट इज गिवन गया है एज पर एग्रीमेंट पी क्यू आर लिमिटेड विल सेट अप द रिटेल आउटलेट फ्रॉम इट्स ओन फंड्स, डिसाइड द कैपिटल स्ट्रक्चर ऑफ द एंटिटी, हायर एम्प्लॉइज एंड द रेम्युनरेशन, सेलेक्ट वेंडर्स फॉर एक्वायरिंग कैपिटल आइटम्स एक्सेट्रा। अब जो भी इसकी फंडिंग है वो फंड्स आर अरेंज बाय पी क्यू आर लिमिटेड और जो एम्प्लॉइज हैं दे आर ऑल्सो अरेंज बाय पी क्यू आर कंपनी, एंड जो ए बी सी विल गिव सर्टेन ऑपरेटिंग गाइडलाइंस लाइक द इंटीरियर ऑफ द रिटेल आउटलेट। बट जो ए बी सी है जो इसमें फ्रेंचाइजर है इट विल प्रोवाइड ओनली गाइडलाइंस एंड यूनिफॉर्म ऑफ द एम्प्लॉइज एंड अदर गाइडलाइंस टू प्रोटेक्ट द ब्रांड नेम। सो वेदर द राइट्स हेल्ड बाय ए बी सी आर प्रोटेक्टिव और सब्सटेंटिव। अब ए बी सी जो कंपनी है तो उसके पास राइट है टू प्रोवाइड गाइडलाइंस, इसमें से अब गाइडलाइंस प्रोवाइड करनी है, इसका बेसिक पर्पज है सो क्या है कि जो इसका ब्रांड है एक्स तो उसकी जो इमेज है वो ख़राब नहीं होनी चाहिए। इट मीन्स वी कैन से बेसिक ऑब्जेक्टिव है टू प्रोटेक्ट ब्रांड इमेज, तो अपने ब्रांड की इमेज हमने प्रोटेक्ट करनी है। सिंस ऑल द रेलिवेंट एक्टिविटीज ऑफ पी क्यू आर लिमिटेड, रेलिवेंट एक्टिविटीज़ क्या हैं, फंड्स की जो रिक्वायरमेंट है, एम्प्लॉइज का रेम्युनरेशन है और जो भी आपके ऑपरेटिंग डिसीजंस हैं दीज आर टेकन बाय पी क्यू आर लिमिटेड इटसेल्फ विच इज फ्रेंचाइजी, तो देयर फॉर वी कैन से ए बी सी लिमिटेड हु इज यू फ्रेंचाइजर इन दिस केस हैज नो सब्सटेंटिव राइट, उसका कोई सब्सटेंटिव राइट नहीं है। राइट ऑफ फ्रेंचाइजर इज ओनली प्रोटेक्टिव राइट, दिस इज ओनली प्रोटेक्टिव राइट, उसका बेसिक पर्पज है टू प्रोटेक्ट इमेज ऑफ इट्स ओन ब्रांड। सो देयरफॉर वी कैन से फ्रेंचाइजर हैज नो पावर ओवर द फ्रेंचाइजी विच इज पी क्यू आर लिमिटेड। सो नेक्स्ट वी हैव एग्जाम्पल 29th, तो इस एग्जाम्पल की गिवन गया एंटिटी ए मैन्युफैक्चर्स एंड सेल्स प्लास्टिक बॉटल्स टू एंटिटी बी एट मार्केट प्राइस, द मेजोरिटी सेल्स 80% आर मेड टू एंटिटी बी एंड हाउएवर एंटिटी ए कैन ऑल्सो सेल टू अदर कस्टमर्स विदाउट एडिशनल कॉस्ट। एंटिटी बी हैज टू क्लासेज ऑफ शेयर्स, एंटिटी ए होल्स क्लास ए शेयर्स एंड 15 अदर इन्वेस्टर्स होल्स क्लास बी शेयर्स। तो देखो आपको मैंशन किए हैं एक एंटिटी ए है, एक सेल्स 80% ऑफ इट्स गुड्स टू एंटिटी बी। अब एंटिटी बी में जो है दो क्लास के शेयर्स हैं, क्लास ए एंड क्लास बी। सो एक है कि नंबर वन क्लास ए शेयर्स, सो दीज क्लास ए शेयर्स हेल्ड बाय जिस एंटिटी ए, सो दीज आर हेल्ड बाय एंटिटी ए एंड दीज रिप्रेजेंट 38%। देन एंटिटी बी है कि क्लास बी शेयर्स, सो दीज आर आर 15 इन्वेस्टर्स हैं तो हु होल्ड रिमेनिंग 62% शेयर्स एंड दे कैन ऑल्सो अपॉइंट डायरेक्टर्स। अभी जो क्लास ए और बी हैं दे कैन अपॉइंट डायरेक्टर्स ऑफ एंटिटी बी, तो हाउ मेनी डायरेक्टर्स, क्लास ए कैन अपॉइंट 5 डायरेक्टर्स एंड क्लास बी शेयर होल्डर्स कैन अपॉइंट 7 डायरेक्टर्स। एंड फर्दर इट इज गिवन गया कि 6 लार्जेस्ट क्लास बी इन्वेस्टर्स होल्ड 44%, तो ये जो 15 शेयर होल्डर्स हैं उसमें से जो 6 इन्वेस्टर्स तो दे हैव 44% शेयर्स, रिमेनिंग रह गए आपके 9 इन्वेस्टर्स, तो दीज 9 इन्वेस्टर्स होल्ड 2% ईच, तो दे हैव 2% ईच, इट मीन्स 18% प्लस 44% टोटल 62%। एंड इट इज गिवन क्लास बी इन्वेस्टर्स हैव इन द पास्ट पार्टिसिपेटेड एक्टिवली इन द मीटिंग एंड रिजेक्टेड रेजोल्यूशन पुट फॉरवर्ड बाय एंटिटी ए, डिसीजंस आर टेकन एट मीटिंग्स ऑफ शेयर होल्डर्स एंड डायरेक्टर्स। अब जो डिसीजंस हैं तो दीज आर टेकन बाय डायरेक्टर्स एंड मीटिंग्स,
सो वी हैव टू डिटरमिन दैट एंटिटी ए हैज पावर टू कंट्रोल एंटिटी बी। तो आपको देखना है क्या इस केस में एंटिटी ए के पास पावर है। फर्स्ट ऑफ ऑल यू सी यदि डायरेक्टर्स डिसीजन लेते हैं देन एंटिटी ए कैन अपॉइंट ओनली 5 डायरेक्टर्स है, विच मीन्स डायरेक्टर्स भी जो हैं 5 सो वी आर आउट ऑफ टोटल हैं आपके 12, सो इट मीन दिस इज लेस देन 50%। सो वी कैन से रेलिवेंट डिसीजन कैन नॉट बी टेकन बाय डायरेक्टर्स विच आर अपॉइंटेड बाय क्लास ए। एंड वट अबाउट मीटिंग्स, मीटिंग्स में भी आप देखेंगे जब क्लास बी के शेयर होल्डर्स हैं लेकिन वो 6 इन्वेस्टर कलेक्टिव हो जाते हैं उनका होल्डिंग है 44%, इट मीन्स दे कैन आउट वोट क्लास ए शेयर से। तो मीटिंग्स में भी आप देखेंगे कि जो क्लास जो इन्वेस्टर एंटिटी ए है, एंटिटी ए है जो 38% वोटिंग राइट देखिए लेस देन इवन स्मॉल इन्वेस्टर्स हु होल्ड 44%। तो इट मीन्स रेलिवेंट डिसीजन कैन नॉट बी टेकन बाय एंटिटी ए थ्रू डायरेक्टर्स और थ्रू इट्स मीटिंग्स, हेंस वी कैन से दैट एंटिटी ए हैज नो पावर, एंटिटी ए हैज नो पावर टू कंट्रोल एंटिटी बी। तो मीन्स ए के पास कोई पावर नहीं है, कोई कंट्रोल नहीं है एंटिटी बी का इन दिस केस। तो इन दिस एग्जाम्पल डेटा गिवन इज एन इन्वेस्टमेंट व्हीकल या इन्वेस्टिंग क्रिएटिंग फाइनेंस विद अ डेट इंस्ट्रूमेंट हेल्ड बाय इन्वेस्टर डेट इन्वेस्टर एंड इक्विटी इंस्ट्रूमेंट्स हेल्ड बाय अदर इन्वेस्टर्स। वन ऑफ द इक्विटी इन्वेस्टर हु होल्ड 30% ऑफ इक्विटी आल्सो द एसेट मैनेजर। द इक्विटी ट्रांच इज डिजाइन टू अब्सॉर्ब द फर्स्ट लॉसेज एंड टू रिसीव एनी रेगुलर रिटर्न फ्रॉम द इन्वेस्टर। लेट अस सी, तो आपको देखो मेंशन किया है इन्वेस्टिंग कंपनी है जिसे कि इन्वेस्टमेंट व्हीकल, विच मीन्स इट मे बी अगर म्यूचुअल फंड कंपनी और वेंचर कैपिटल फंड कंपनी। तो इस केस में दो तरह के इन्वेस्टर्स हैं, वन इज डेट इन्वेस्टर एंड देन वी हैव इक्विटी इन्वेस्टर्स। और इक्विटी में भी आपको मेंशन किया है देयर इज वन इक्विटी इन्वेस्टर हु हैज 30% इक्विटी, इट मीन जो अगर इक्विटी इन्वेस्टर्स हैं दे हैव 70% इक्विटी एंड इक्विटी इन्वेस्टर्स विल अब्सॉर्ब फर्स्ट लॉसेज एंड दे विल रिसीव एनी रेगुलर रिटर्न फ्रॉम इन्वेस्टर। यानी कि गिवन इन्वेस्टर यूजेज इट्स प्रोसीड्स टू परचेज पोर्टफोलियो फाइनेंशियल एसेट्स एक्सपोजिंग इन्वेस्टर को क्रेडिट रिस्क एसोसिएटेड विद द पॉसिबल डिफॉल्ट ऑफ प्रिंसिपल एंड इंटरेस्ट पेमेंट ऑफ द एसेट्स। इसका जो बेसिक पर्पज है इसने अपनी मनी इन्वेस्ट करनी है इन पोर्टफोलियो फाइनेंशियल एसेट्स और उसमें आपका रिस्क है क्रेडिट रिस्क एसोसिएटेड विद डिफॉल्ट ऑफ प्रिंसिपल एंड इंटरेस्ट। द डेट इन्वेस्टर एक्सपोजर को क्रेडिट रिस्क इज मिनिमल बिकॉज इक्विटी ट्रांच इज डिजाइन टू अब्सॉर्ब द फर्स्ट लॉसेज ऑफ द इन्वेस्टर। जो भी लॉस होगा पहले वो अब्सॉर्ब होगा बाई इक्विटी एंड रिमेनिंग विल बी एक्सपोज टू डेट इन्वेस्टर। द रिकरेंस ऑफ द इन्वेस्टर सिग्निफिकेंटली अफेक्टेड बाय द मैनेजमेंट ऑफ द इन्वेस्टर्स एसेट्स पोर्टफोलियो विच इंक्लूड्स डिसीजंस अबाउट सिलेक्शन एक्विजिशन एंड डिस्पोजल ऑफ एसेट्स विदिन पोर्टफोलियो गाइडलाइंस एंड द मैनेजमेंट अपॉन डिफॉल्ट ऑफ एनी पोर्टफोलियो एसेट्स। क्योंकि मेन एक्टिविटीज हैं वो है मैनेजमेंट ऑफ एसेट्स ऑफ पोर्टफोलियो एंड ऑल गोज एक्टिविटीज आर मैनेज बाय द एसेट मैनेजर अंटिल डिफॉल्ट्स रीच अ स्पेसिफिक प्रोपोर्शन ऑफ द पोर्टफोलियो वैल्यू। अब ये जो जितनी भी एक्टिविटीज़ हैं दीज आर मैनेज बाय एसेट मैनेजर एंड दिस इक्विटी इन्वेस्टर जिसके पास 30% शेयर है एंड ही इज आल्सो एसेट मैनेजर। तो ये इसको मैनेज करेगा जबकि बहुत ज़्यादा आपका डिफॉल्ट नहीं हो जाते हैं एंड ये गिवन गैट व्हेन द वैल्यू ऑफ पोर्टफोलियो की सर्टिफिकेट इक्विटी ट्रांच ऑफ इन्वेस्टर हैज बीन कंज्यूम्ड एंड देयर आफ्टर जब आपका डिफॉल्ट बहुत ज़्यादा हो जाएगा यानी थर्ड पार्टी ट्रस्टी मैनेजर द एसेट्स अकॉर्डिंग टू द इंस्ट्रक्शंस ऑफ द डेट इन्वेस्टर। तो उस केस में इट मीन्स अपॉन डिफॉल्ट द एसेट्स ऑफ दिस इन्वेस्टिंग कंपनी इट विल बी मैनेज्ड बाय दिस डेट इन्वेस्टर थ्रू ट्रस्टी। द एसेट मैनेजर एंड द डेट इन्वेस्टर ईच नीड टू डिटरमिन वेदर दे हैव पावर टू कंट्रोल ओवर द इन्वेस्टर। तो आपको देखना है कि वेदर डेट इन्वेस्टर के पास पावर है या एसेट मैनेजर के पास पावर है। तो आप देखिए एसेट मैनेजर जो है इक्विटी का एक है ये लिमिटेड पावर, इसकी जो पावर है वो लिमिटेड है। सो टिल डिफॉल्ट कितनी जब तक डिफॉल्ट नहीं होते हैं तब तक की जो भी आपके एसेट्स हैं उसको हम मैनेज करेंगे दैट विल बी मैनेज बाय इक्विटी इन्वेस्टर बट आफ्टर डिफॉल्ट अपॉन डिफॉल्ट अब जो भी आपकी सिग्निफिकेंट डिसीजंस हैं वीज आर टेकन बाय डेट इन्वेस्टर।
तो इट मीन्स मेन एक्टिविटीज क्या है अपॉन डिफॉल्ट हु विल मैनेज द रेलिवेंट एक्टिविटीज। इट मीन्स डिफॉल्ट होने के बाद ही आपका रिस्क राइज होगा एंड गैट विल बी बोर्न बाय अवर गैट इन्वेस्टर। इट मीन्स वी कैन से गैट इन्वेस्टर हैज टू करंट एबिलिटी, जिसके पास करंट एबिलिटी है टू रैली टू डायरेक्ट रेलिवेंट एक्टिविटीज एंड बिग एक्टिविटीज विल अफेक्ट रिकरेंस। गैट अफेक्ट जो अफेक्ट कर रही है रिकरेंस ऑफ इन्वेस्टिंग कंपनी। Therefore, we can say that in this case, that investor has your power. That investor has your power over investing. This was a good question. In this example, we have discussed here some examples of concept of control of first element when investor has your power over investing. For the copies, we will continue in the next lecture. Video, if you like, subscribe, recommend, share. Thank you.